खांसी हो गई है लेकिन बलगम नहीं निकलता है, सूखी खांसी हो गई है, क्या करें बताओ। कुछ नहीं करना, सुबह उठकर ताज़ा अमरूद बिना चाकू से काटे खा लेना है। 2-3 दिन सारी खांसी चली जाएगी। बहुत ही सरल उपाय है। ताज़े अमरूद को खाना है बिना काटे, सूखी खांसी में। ठीक है, ठीक हो जाएगी खांसी। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।